हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? आई होप आप ठीक होंगे। तो आज मैं आपको अपने पिजन्स दिखाने वाला हूँ, छोटे छोटे बेबीज़। तो अभी लॉफ्ट में जा रहा हूँ। ये हमारे हैं, ये मादा है, इसने बच्चे दिए हुए हैं, और ये हमारे वाइट पिजन्स का जोड़ा, इन्होंने अंडे दिए हुए हैं। तो ये हमारे दूसरे लॉफ्ट में, ये जो आगे जा रहे हैं तामल, ये अभी तैयार हुआ है। आज का हमारा टाइटल है पिजन्स के बेबीज़। तो अभी मैं आपको पिजन बेबीज़ दिखाने वाला हूँ। मैं दूसरे लॉट में जा रहा हूँ भाई। ये देखो हमारे बेबीज़, एक छोटा रह गया था, एक बड़ा गाइज। तो ये वो इसका नारा है, इसके नीचे एक ही है। ये बड़ा हो गया, दूसरे वाला मर गया, छोटा था वो बिल्कुल। तो मैंने इसके नीचे रख दिया था, और 2 दिन के बाद वो भी मर गया। इसने मेरे बच्चे दिए हुए हैं। ये देखो गाइस, कितने क्यूट बेबीज़ हैं, दोनों कितने क्यूट हैं। ये देखो, ये हमारे वाइट का जोड़ा। ये मैं दिखाता हूँ, इन्होंने अंडे दिए हुए हैं। ये देखो गाइस, ये अभी मैं दिखाता हूँ। ये देखो, इन्होंने अंडे दिए। थैंक यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए। गाइस हमारी वीडियो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट भी करें यार। कैसी लगी हमारी वीडियो कमेंट करें यार, प्लीज़ यार, कमेंट तो करो। तो आगे मैं 5वां व्लॉग लाने वाला हूँ। हमारे पिजन्स जो हैं वो ग्रीन फील्ड में दाने शाने चल रहे होंगे। तो ग्रीन फील्ड में आजकल जो है वीट है बहुत, आजकल हमारे गाँव में इस विंटर सीजन में वीट बहुत होती है भाई। तो हमारे फील्ड में जो पिजन्स है वो ऐसे ही चल रहे होंगे, वो उन्हीं के लिए बनाई हुई है गाइस। मैंने घर पे फील्ड उन्हीं पिजन्स के लिए बनाई हुई है। तो नेक्स्ट वीडियो में वही लाने वाला हूँ, जो पिजन्स जो हमारे कबूतर हैं वो ग्रीन फील्ड, मतलब ये जो वीट की फील्ड होते हैं, इसको इसको वीट बोलते हैं यार अंग्रेज़ी में, हमारी ज़बान में इसको कनक कहते हैं, गंदम। तो उसमें चल रहे होंगे भाई। तो कंबाइंड वीडियो लाएंगे साथ में। जो पिजन्स हैं वो पिजन्स जो हैं वो अपने बेबीज़ को, बच्चे उनके, उनको फीडिंग करा रहे होंगे, वो भी वीडियो लेंगे, कंबाइंड वीडियो लेंगे दोनों में। तो गाइज़ हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें भाई। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।